इवेंट है 2016 मॉडल। तो देख सकते डीजल है। तो मैंने सारा इसका हरीश खो गया है। ये सऊदी अरब की वीडियो है। डीजल है 4 सिलेंडर। इंजन ये क्रैंक है स्टैंडर्ड। ये उसका बोल्ट है। ये हेड है। सही है। मैंने सारा वाल नया लगा दिया है। हल्का सर्विस कर दिया है। सही है। तो उसकी कुर्सी है और सबाइक जो है स्टैंडर्ड है नया ब्रांड न्यू। सही है। स्टैंडर्ड है 0। सही है। देख सकते हैं। तो इसको जो है फिटिंग करते हैं। और ये जो है तगमोजिया है असली तगमोजिया। ये इसका खली सोफा है। ये चेम्बर है। ये खली सोफा असली है। और ये जो है सिलिकॉन है। तो ये दोनों जो 0 है। तो देख सकते हैं इसका कुछ ऐसा कंडीशन है। हुंडई इवेंट 2016 मॉडल। तो ये उसका पिस्टन चारों मैंने नया डाल दिया है। देख सकते हो चमचमाता हुआ ठीक है। और ये आधे से ज़्यादा तैयार कर दिया हूँ। ये सिलेंडर है टैंक बांध दिया हूँ। ठीक है 0 है। ये देख सकते हैं एकदम मस्के जैसा चल रहा है। सही है। और ये उसका पिस्टन है कुछ ऐसा चारों। और ये उसका हेड है ये। ठीक है। तो ये इतना सामान है उसका। ये देख सकते हैं चारों पिस्टन पर रनिंग है। اسمع كلام है माशाल्लाह। तो हुंडई इवेंट 2016 मॉडल। तो देख सकते हैं चारों पिस्टन नया है। ये गैसकिट भी असली है खरीद वाली है। ठीक है असली वकाला। ठीक है 1 नंबर का जो है काम और सिस्टम है। हुंडई इवेंट 2016 मॉडल। तो देख सकते हैं ये TDC पे रहेगा। सही है। एक इधर है और दूसरा इधर है। देख सकते हैं तीसरा इधर है। सही है। देख सकते हैं ये टाइमिंग चेन है। छठा इधर है। ये देखो 5वां इधर है। ठीक है। तो ये हुंडई इवेंट 2016 मॉडल टाइमिंग चेन है। तो देख सकते हैं गाड़ी डीजल है। कुछ टाइम इसका ऐसा रहेगा। सही तो खाली टाइमिंग बांध चुका हूँ। देख सकते हैं 2 इधर रहेगा 2 इधर है 1 इधर है। टॉप पे रखने के बाद इंजन का कंडीशन कुछ ऐसा है। सद्दाद इसमें 2 है छोटा बड़ा है। एक ये